Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Viewers, today I am going to tell you about vaporizing cold medicine, which is nasal decongestant or cough suppressant. This is Vicks VapoRub. Vicks VapoRub provides effective relief nose, coughs and symptoms associated with colds. Firstly, subscribe my YouTube channel Dr. Sba and press the bell icon for more health updates. Vicks VapoRub can be used in two ways: the rub-on method and the inhalation method. First, I'll describe rub-on method. Follow the 3x3 treatment by rubbing it on the chest to help clear blocked nose, making breathing easier. Throat to help calm coughs, and back to warm the body and bring relief from symptoms associated with colds. Second method, inhalation method. For deep action relief, melt 1 teaspoon of Vicks VapoRub in hot water and inhale the soothing medicated vapors. Do not reheat the mixture. Caution: for external application only. Do not swallow or place in nostrils or nose. If a fever is present or cough or other symptoms persist, see your doctor. Do not expose Vicks VapoRub to flame or heat in boiling water. Keep out of reach of children. अगर हम विक्स VapoRub की बात करें तो विक्स VapoRub बंद नाक और खांसी में आराम पहुंचाता है और जुकाम से होने वाले असरात से आराम दिलाता है। विक्स VapoRub को दो तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है: लगाने के लिए और सांस में लेने के लिए। लगाने के लिए विक्स का 3-3 अमल 3 तरह से आराम पहुंचाए: सीने पर लगे बंद नाक खुल जाए और सांस लेना आसान बनाए, गले पर लगे खांसी में आराम आए, पीठ पर मसाज के जरिए जिस्म को गर्मी पहुंचाए और जुकाम के असरात से आराम बख्शे। सांस में लेने के लिए दूसरा मेथड, फौरी आराम के लिए विक्स का 1 चाय का चम्मच गर्म पानी में मिलाकर इसकी अद्वियाती बखारात सांस में लें। विक्स के पानी को दोबारा गर्म ना करें। अब इसमें एहतियात कौन कौन सी करनी है, ज़रा गौर से सुनिए। सिर्फ बैरूनी इस्तेमाल के लिए है। इसे निगलना या नाक में लगाना मुज़र है। अगर बुखार हो या खांसी और दीगर अलामात मौजूद हैं तो डॉक्टर से रुजू करें। विक्स VapoRub को आग के करीब ना लाएं या उबलते पानी में गर्म ना करें। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें कि विक्स में कौन कौन सी इंग्रेडिएंट्स मौजूद है तो इसमें कैम्फर, मेंथोल, टर्पेंटाइन और यूकलिप्टस ऑयल, ये इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। आज मैंने आपको बताया है विक्स VapoRub की इम्पोर्टेंस कि ये किस तरह आपको नेजल डिकंजेस्टेंट और कफ सप्रेसेंट के तौर पर काम करता है। आजकल सर्दियों का मौसम है और इस तरह की सिचुएशन से बहुत से लोग सफ़र कर रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है इस हवाले से और आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगी इसके इस्तेमाल से। अगर सिर्फ आपको नज़ला ज़ुकाम है, लेकिन अगर आपकी क्रिटिकल कंडीशन है तो फिर फ़ौरन डॉक्टर या फिजिशियन से रुजू करें। इसके बाद मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने तक महदूद ना रखिएगा बल्कि दूसरों तक भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि अच्छी मालूमात शेयर करना सदकाए जारिया है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको उसका आंसर ज़रूर दिया जाएगा। इसके अलावा मेरी एंड पे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल डॉक्टर स्बा पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। इसका फ़ायदा ये होगा कि लेटेस्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। इसके अलावा अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें ताकि मुझे पता चले कि आपको मेरी वीडियो से कितना ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। स्टे विद अस, स्टे हेल्दी।